हेलो, मेरा नाम है शुभम और आज मैं करने वाला हूँ आईफोन 4S की अनबॉक्सिंग। आईफोन 4S आता है दो कलर्स में, ब्लैक और वाइट, और 4 स्टोरेज ऑप्शंस में, जो है 8 GB, 16 GB, 32 GB और 64 GB। मेरे पास है इस वक्त 64 GB का वाइट आईफोन 4S। तो कुछ ऐसा दिखता है आईफोन 4S का बॉक्स। मुझे ऐसा लगता है कि आईफोन 4S दिखने में अब तक का सबसे बेस्ट लुकिंग आईफोन है। इनफैक्ट जो लेटेस्ट आईफोन 10s है वो भी इसी डिज़ाइन लैंग्वेज को फॉलो करते हैं। साइडों में है स्टेनलेस स्टील और आगे और पीछे है ग्लास। बॉक्स के अंदर आपको ऑफकोर्स आईफोन 4S मिलता है। आपको मिलता है 5 वाट का पावर अडेप्टर, ईयरफोन्स, 30 पिन कनेक्टर टू USB केबल और सिम इजेक्शन टूल। डिज़ाइन बाय एप्पल इन कैलिफोर्निया। बॉक्स में आपको कुछ पेपर वर्क्स भी मिलते हैं, जैसे आईफोन 4S की क्विक यूज़र गाइड, इंडिया रेगुलेटरी इन्फॉर्मेशन, आईफोन इन्फो और एप्पल के स्टिकर्स। जब आप आईफोन 4S को पकड़ते हैं तो ये काफ़ी प्रीमियम लगता है। इसका वेट 140 ग्राम्स है, तो ये साइज़ के हिसाब से काफ़ी हैवी है और ये काफ़ी सॉलिड फील होता है। आईफोन 4S में पीछे है 8 मेगापिक्सल का f2.4 कैमरा, जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है 1080p रेजोल्यूशन में 30 FPS में। इस कैमरा में एप्पल ने दिया है बैकलिट सेंसर और 5 एलिमेंट लेंस। कैमरा के बगल में है LED फ्लैश। बीच में है एप्पल का लोगो और नीचे है आईफोन का लोगो और FCC लेबल। फ़ोन के ऊपर आपको मिलता है पावर बटन, नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन और हेडफोन जैक। फ़ोन के लेफ्ट साइड की तरफ दिया गया एंटीना ब्रेक, साइलेंट और म्यूट स्विच और वॉल्यूम के कंट्रोल्स। इन वॉल्यूम के कंट्रोल्स को आप कैमरा के शटर बटन के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं। फ़ोन में नीचे दिया गया स्पीकर, माइक्रोफोन और 30 पिन डॉक कनेक्टर। फ़ोन की राइट साइड की तरफ मिलता है एक और एंटीना ब्रेक और सिम कार्ड ट्रे। आईफोन 4S में यूज़ होता है माइक्रो सिम कार्ड। ये करीब 9.3 मिलीमीटर पतला है। दिखने में ये फ़ोन बिल्कुल आईफोन 4 की तरह दिखता है। फ़ोन के आगे की तरफ आपको मिलती है 3.5 इंच की IPS LCD रेटिना डिस्प्ले, जिसका रेजोल्यूशन है 960 बाई 640 पिक्सल, जो देता है लगभग 326 की PPI। डिस्प्ले के ऊपर है 0.3 मेगापिक्सल का VGA कैमरा, जो वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है 480p रेजोल्यूशन में 30 FPS में। कैमरा के बगल में दिया गया ईयरपीस, एम्बियंट लाइट सेंसर और प्रॉक्सिमिटी सेंसर। डिस्प्ले के नीचे आपको मिलता है होम बटन। ये नॉर्मल होम बटन है, इसमें कोई टच ID सेंसर नहीं है। अगर साइज़ को छोड़ दे तो आईफोन 4S की स्क्रीन अभी भी काफ़ी बढ़िया है। इस डिस्प्ले पर ओलियोफोबिक कोटिंग दी गई है, जिस वजह से इस पर फिंगरप्रिंट्स नहीं आते। ये डिस्प्ले काफ़ी शार्प और क्लियर है और कलर्स भी एक्यूरेट है। ये फ़ोन काफ़ी छोटा है, जिस वजह से आप इसे एक हाथ से यूज़ कर सकते हैं और ये पॉकेट में भी बड़ी आसानी से फिट हो जाता है। आईफोन 4S को पावर करता है 1 GHz का डुअल कोर एप्पल A5 चिप। इसके ग्राफिक्स भी डुअल कोर है, जो है PowerVR SGX 543 MP2। A5 चिप आपको iPod Touch 5, iPad mini 1 और iPad 2 में भी देखने को मिलती है। आईफोन 4S की रैम है 512 मेगाबाइट्स। अगर बात करें सॉफ्टवेयर की तो आईफोन 4S चलता है iOS 9.3.6 पर। इसमें आप PUBG या फोर्टनाइट जैसी गेम तो नहीं खेल सकते, पर यह एसफॉल्ट या रियल रेसिंग 3 या GTA San Andreas जैसी गेम आसानी से हैंडल कर लेता है। ऐप्स थोड़ा टाइम लेते हैं खुलने में, पर यह फ़ोन पूरी तरह से यूजेबल है। इसका 8 मेगापिक्सल का कैमरा डिसेंट फ़ोटोज़ ले लेता है। आप इससे टाइम लैप्स वीडियो भी शूट कर सकते हैं, पर यह स्लो मोशन वीडियो सपोर्ट नहीं करता। ये पैनोरामा और HDR फ़ोटोज़ भी ले सकता है। आईफोन 4 के मुकाबले इसका कैमरा काफ़ी बढ़िया था। हाइब्रिड IR फिल्टर की मदद से फ़ोटोज़ में कलर्स काफ़ी यूनिफॉर्म और एक्यूरेट आते हैं। इसकी 1080p वीडियोज़ की क्वालिटी भी डिसेंट है। ये कैमरा थोड़ी बहुत वीडियो इमेज स्टेबलाइजेशन भी करता है, जिस वजह से वीडियोज़ में ज़्यादा शेकीनेस नहीं होती। कनेक्टिविटी की बात करें तो आईफोन 4S में आपको मिलता है 802.11 BGN वाईफाई और ब्लूटूथ 4.0। आईफोन 4S 4G फ़ोन नहीं है, बल्कि ये 3G नेटवर्क को सपोर्ट करता है, तो इसकी मैक्सिमम डाउनलोड स्पीड रहेगी 14.4 Mbps और मैक्सिमम अपलोड स्पीड रहेगी 5.8 Mbps। ये एप्पल का पहला वर्ल्ड फ़ोन था जिसमें डुअल एंटीना सेटअप दिया था। आईफोन 4S के अंदर हमें मिलती है 1432 mAh की बैटरी, जो लगभग एक दिन निकाल देती है नॉर्मल यूसेज पर। पूरा चार्ज होने में ये फ़ोन करीब 2 घंटे लेता है। आईफोन 4S पहला आईफोन था जिसमें आपको मिलता है सिरी का फीचर। इसमें हे सिरी का भी सपोर्ट है, मतलब अगर आप हे सिरी बोलते हैं तो ये फ़ोन सुनना शुरू कर देता है, पर यह तभी काम करता है जब ये फ़ोन प्लग्ड इन हो। सिरी के ऊपर मैं एक इन-डेप्थ रिव्यू करने वाला हूँ। कुछ ऐसा दिखता है आईफोन 4S आईफोन 5S के बगल में। दोनों फ़ोन्स की विड्थ बिल्कुल सेम है। तो यही थी आईफोन 4S की अनबॉक्सिंग, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर देना और फिर मिलेंगे। अब मैं आपको सुनाने वाला हूँ आईफोन 4S के स्पीकर्स की क्वालिटी।